चार पंजे हैं मिलनसार, देते हैं वो खुशियाँ अपार। प्यारे साथी हैं वफादार, देते हैं वो ढेर सारा प्यार। ये सच्चे साथी हमारे हमें अपने पास बुलाते हैं। गोदी में आकर हमारी बच्चों जैसे लिपट जाते हैं। उनकी आंखों की चमक मानो कुछ कहना तो चाहते हैं। बेजुबां है तो क्या हुआ, डॉग्स हमें हंस के जीना सिखाते हैं। डॉग्स हमें हंस के जीना सिखाते हैं।